मेरी इंतहा निगारिश यही है तेरे नाम से इब्तदा कर रहा हूँ आलमीन वस्सलातो वस्सलाम अला रसूल करीम रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम में जो आखिरी हिदायतनामा है इससे पहले अल्लाह ने हर रसूल पर कुछ सहीफ़े कुछ किताबें भेजी और सब इस किताब जिस दिन नाजिल फ़रमानी शुरू की उस दिन अल्लाह ने फ़ैसला कर लिया कि आज तक जो किताबें भी भेज चुका हूँ अब ये आखिरी किताब है जो सब कुछ मैंने किया उसका मजमू है ये ये हदायत मेरे और सब के लिए बल्कि अल्लाह ने तो क़ुरान में फ़रमाया हदास ये इंसानों की हिदायत के लिए मैं भेज रहा हूँ अब उन इंसानों में से भी वो इंसान मुकद्दर वाले हैं जिन्होंने इस किताब को अल्लाह का कलाम माना अल्लाह को अपना आखिरी रब माना और मोहम्मद सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का चुना हुआ नुमाइंदा जिसे हमारी ज़बान में नबी या रसूल कहते हैं माना इस पर अब हमारी ज़िम्मेदारी है कि आखिरी कलाम जो हम तक पहुँचा है इस पर अमल करें ये सारी तगो दो ये मेरी सारी बातें ये मेरी ज़िंदगी मेरे अहल ख़ाना की ज़िंदगी ये क़ुरान और सुन्नत के मुताबिक होनी चाहिए हज़रत इब्राहीम ने जो दुआ मांगी जो कुरान में मौजूद है वो हमारा मौजू नहीं है मगर उसमें पहले आपने अपने लिए फिर अपनी ज़रूरत के ज़ुर्रियत के लिए और फिर हर ईमान वाले के लिए दुआ मांगी ना आपने तो सबसे पहले जो है वो जिससे सवाल होगा वो मैं एज ए इंडिविजुअल मैं हूँ आप हूँ आप हैं कोई भी हैं हर मुसलमान से पहले उसके मुतल होगा फिर उसके घर के घर वालों के मुतल होगा तो ये भलाई और ख़ैर का सिलसिला जो हमने कोशिश शुरू किया है इसमें हमारी कोशिश यही होगी कि छोटी छोटी बातों के ज़रिए हम ये सोचने की कोशिश करें कि हमारी ज़िंदगी क़ुरान और सुन्नत के मुताबिक है या नहीं है अगर नहीं है तो हम कोशिश करेंगे ज़रूर मुझे अपने अल्लाह के ज़ात से उम्मीद है कि हम मुसलमानों की ज़्यादा तादाद खुदा से डरने वाली है खुदा का खौफ रखने वाली है हो सकता है कमज़ोरियों की वजह से हम अपने दूर से दीन से दूर हों मगर अल्लाह जानता है कि उसका ईमान और उसके रसूल अलसलातलम की मोहब्बत हमारे दिलों में मौजूद है जो जरा सी दूरी है वो हमारे अपने नफ्स की वजह से भी है शैतान की उकसाहट की वजह से भी है उसे कुछ भी नाम दे लें आप तो हमारी कोशिश ये होगी कि जो भी ये छोटी सी बात हो मैं ख़ुद इस पर गौर करूँ और जब आप तक भी पहुंचे तो इसकी मिसाल मेरी और आपके लिए ऐसी है कि जैसे शीशे के सामने खड़े होकर हम देखें कि हम बाहर जा रहे हैं किसी अच्छी महफिल में जा रहे हैं कपड़े तो सही हैं चेहरे पर अच्छा लग रहा है टोपी नकाब अच्छी तरह पहना हुआ है ताकि दूसरों के सामने जाकर शर्मिंदगी ना हो हमें कि हम हम में कोई कोताही रह गई है तो इस ज़िंदगी का मकसद भी ये है कि हम जब अपने रब के सामने पेश हों तो वहाँ वो हमसे राज़ी हो जाए आमीन आज एक छोटी सी बात शेयर करनी है कुरान से कुरान में अल्लाह ने फरमाया लजी नस्त जाबू ले देखिए चार लफ्ज हैं सिर्फ लिल लजी नस्त जाबू जिसने भी हमारा कहा माना जिन लोगों ने हमारा कहा माना अल्लाह रब मुखातिब है लिल्लजीन, हसन अपने रब का जिसने कहा माना उसे हम हुसना आ देंगे बहुत बड़ा ये वादा है अल्लाह का मुफस्सरीन ने बाज में कहा कि इसका मतलब जन्नत है बाद ने कहा अल्लाह के इनाम है बहरहाल वादा अल्लाह के इनाम का है यहाँ पर और लफ्ज अल्लाह ने अगर कहा जाए तो

हिसाब व बेसलहा अकबर जिसने सुना अल्लाह ने कहा कि उसके लिए सिर्फ चार लफ्ज इस्तेमाल किए और जिसने नहीं सुना अल्लाह ने इतनी बड़ी बात करी उनके लिए गौर कीजिए मैं अगर सोचूं तो कभी ये ये गुफ्तगु मुझे इस तरह समझ में आती है कि गालिबन किस कोई मदरसा समझ लीजिए कोई स्कूल समझ लीजिए उस्ताद है मम है मुरबी है टीचर है और घर का माहौल है तो माँ बाप हैं जो औलाद की कितनी खैर चाहते हैं बड़े बहन भाई हैं उस्ताद है किसी शागिर्द को जो बहुत होशियार शागिर्द है जब उसने उस दिन का काम पूरा कर लिया तो सिर्फ़ शाबाश कहा उसको ना या आजकल के दौर में बेस्ट कहा गुड कहा एक्सीलेंट कहा और दूसरे का जब उसने उस तवज्जा दी उसकी तरफ देखा कोई काम पूरा नहीं है जो भी उसको कहा गया था पूरा करके नहीं लाया उस्ताद जिसके दिल में पता है उसे कि अकबर ये काम नहीं कर रहा साल का आखिर आने वाला है इसका रिज़ल्ट क्या निकलेगा ना तो जिसने अच्छा काम किया था उसे एक छोटा सा लफ्ज़ कहा शाबाश बेटे शाबाश और जिसने सही काम नहीं किया उसे मुसलसल समझा रहा है उसे उस्ताद को बड़ी लंबी तकरीर करनी पड़ेगी उसके दिल में दर्द समझाएगा कि मियाँ कितना अर्सा हो गया छः महीने आठ महीने इस क्लास के गुज़र चुके हैं साल ख़त्म होने वाला है हाई स्कूल है उसके बाद आपको आगे बढ़ना है अगर नहीं कर सकोगे तो किस तरह अमली ज़िंदगी में कदम रखोगे अला तालीम कैसे हासिल कर सकोगे अभी भी है अभी भी टाइम है गौर कर लो भाई ख्याल करो तुम ऐसा नहीं है कि गब भी हो नहीं समझदार हो दूसरी तुम्हारी एक्टिविटीज़ बताती हैं सब कुछ बहुत अच्छा करते हो यहाँ क्यों ख़राब कर रहे हो यार ये उसके दिल का दर्द है उसके लिए इतनी ज़्यादा गुफ्तु करनी पड़ी उसको और अगर घर का माहौल है तो माँ बाप भी उस बच्चे को जो उनका कहना मानता है जो अल्लाह के कहने पर चल रहा है उसको सिर्फ़ शाबाशी देते हैं अल्लाह हजर देगा बेटे शाबाश लगे रहो अल्लाह कामयाब करेगा आपको ना और जो दीन से दूर है खुदा न खादसा किसी और चीज़ में पड़ा हुआ है हर वक्त उसको नसीहत करते रहते हैं उन्हें भी मालूम है उन्हें भी मालूम है कि अब अगर अच्छा तरीक़ा इतने इस्तेमाल नहीं किया यही हाल रहे उसके अमली ज़िंदगी अभी तो पंद्रह सोलह अठारह बीस बरस का है आने वाली ज़िंदगी न जाने साठ साल हो सत्तर साल हो अस्सी साल हो किस तरह गुजर ना टीचर के दिल में भी उस्ताद के दिल में भी माँ बाप बुजुर्गों के दिल में भी यही खौफ है जो आने वाले वक्त के लिए उनके दिल में है अल्लाह ने मुझे और आपको समझाने के लिए यह लफ्ज़ इस्तेमाल किए लिल लजीन अस्तजाबू जो हमारे कहने पर चलेगा लिल लजीन इसबुल रबहुल हस्सन जिसने अपने रब का कहना मान लिया उसको तो बहुत बड़ा इनाम देंगे हम आपको अल्लाह देख रहा है जिससे मुखातिब है जो उसकी सुनने वाले हैं अल्लाह को मालूम है अल्लाह आलम व शहादा है आलाम वमाफ़ी नफुस से कुम अल्लाह ने फरमाया जो कुछ तुम्हारे नफूस में है ज़बान में नहीं जो कुछ तुम सिर्फ सुन सोच रहे हो हमें मालूम है उसका भी ना, तो उसके रास्ते पर चलने वाले उसका कहना मानने वाले उनको जब मुखातिब किया तो अल्लाह देख रहा था अल्लाह को मालूम है कि इन श्ला इनका अनजाम तो लिल हसन की तरफ मैं करूंगा ही नहीं ना मगर बादल नखास्ता जो उसके रास्ते पर चलने वाले नहीं हैं ये, ये भी उसे मालूम है कि इसका अंजाम क्या होगा क्योंकि ये पैगाम हम सब तक पहुंच चुका है इस पर जो चलेगा वही फायदे में रहेगा वही कामयाब है जो नहीं कहना मान रहा है अल्लाह ताला उसे बता रहा है ना वल्लीन लम अस्त लहू ए मियाँ सुन लो अब तो मेरे कहने पर नहीं चल रहे तुम ना तुम ये समझ रहे हो कि ये इसी तरह रहेगा अब खुशहाल भी हो सब कुछ है आपके पास बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजर रही है सोच लो अभी ये ज़िंदगी सिर्फ साठ सत्तर साल की नहीं है आगे बहुत बड़ा टाइम पड़ा हुआ है आखिर जब वक्त आएगा ना अल्लाह का कहना है लोहिल अर्द जमी मिसला हु। मा उस वक़्त जब आएगा मेरे सामने खड़े हो गए आमाल का ज़ख़ीरा नहीं होगा आपके पास मेरे कहने पर चलने के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारी होगी आपने अब आपके जहन में वही प्लान आ रहा होगा जो ज़िंदगी में आप करते थे कि ज़िंदगी के सारे काम आपने दौलत दे देकर रिश्वतें दे दे नाजायज तरीके से कराए थे बहुत कमाया करोड़पति बन गए अरबपति बन गए अपनी होशियारी बताते थे आज भी आपके जहन में यही ख्याल आ रहा है ना लोहुमा जमीलाहू माह आज भी उनके जहन में ये ख्याल आएगा काश ये जमीन अंदाजा लगाइए जमीन में क्या क्या दौलतें हैं ना जमीन में क्या क्या भरा हुआ है जिसके लिए आज और मैं सब कुछ कुर्बान करने के लिए उसके थोड़े से हिस्से के लिए सिर्फ करोड़पति बनने के लिए लखपति बनने के लिए जो इस जमीन पर मौजूद दौलत का ऐसा हिस्सा है जैसे सरसों की एक पूरी भरी हुई हो बोरी और उसमें से एक दाना निकालने में और आपना उसके लिए कितनी कोशिश कर रहे हैं उसी अल्लाह ने कहा तुम्हारी कोशिश ये होगी कि जमीन में जो कुछ भी है लाओ अल्लाह माफी लार दे जो जमीन में है वो भी जमी व मिसलाहू इस ये और इस जैसा और भी अगर हो तुम्हारे पास तो तुम कोशिश करोगे कि मैं ये देकर अपनी जान छुड़ा सकूँ ना ये सब कुछ दे दूँ मैं ये सब कुछ नज़राने की सूरत में पेश करूँ अल्लाह मिया ये नजराना है और फिर मेरी जान छुड़ जाए ये कोशिश होगी हमारी अल्लाह ने कहा अल्लाह ने कहा वो कबूल नहीं होगा में वाह इनसे तो बहुत बुरी तरह हिसाब लिया जाएगा अल्लाह इनसे बहुत बुरी तरह हिसाब लिया जाएगा और उनका आखिरी ठिकाना जो है जहन्नम होगा अल्लाह ताला मुझे और आपको और हर अपने नाम लेवा को उस अजाब से बचाए वो दिन होगा जब हमारे पास अगर आमाल नहीं है तो मेरे भाई और मेरे अजीद तो कुछ भी नहीं है अब भी उसने समझा दिया है सुनने वाले के लिए चार लफ्ज और ये जो दूसरी आयत मैंने पूरी सुनाई कम से कम बीस से बाईस लफ्ज हैं ये चार के मुकाबले में सुन लिए फिर कितनी की गौर बड़ी तमीज से समझ बड़े खलूस और दिल की गहराई अल्लाह चाहता है कि उसका बंदा कामयाब होकर उसके हजूर पहुंचे ना बता रहा है देखो अगर नहीं करोगे तुम तो फिर ये इतना सोना चांदी क्या अंदाज़ा लगा लीजिए कितनी बड़ी दौलत होगी जिसे देकर वो शख्स अल्लाह ना करे कि हम में से कोई शख्स ऐसा हो अल्लाह मेरे रब हमें उन लोगों में शुमार मत कर रहा आमीन अल्लाह आमीन मगर ये वो सीन है जो वहाँ पर होगा वो व शहादा है उसे मालूम है ये आज कल हाल माजी मुस्तबिल मेरे और आप के लिए है मेरे रब के लिए नहीं है वो वो ये सीन अपनी आँखों के सामने होता हुआ देख रहा है इसलिए कह रहा है वो कि उस दिन तुम सब कुछ देने के लिए तैयार होगो, मगर कबूल नहीं होगा उस वक्त से पहले अभी भी हमारे पास वक्त है मेरे मोहतरम अजीजो, बुज़ुर्गो अभी भी टाइम है हमारे पास अल्लाह हमारी ज़िंदगी को कोशिश करें हम इसकी तो इंतहा नहीं है नेकी भलाई खैर की कोई इंतहा नहीं है अगर अल्लाह ने हमें तोफ़ी दी है तो हमें मज़ीद तो़ीक दे मेरा रब कि हम भलाई और ख़ैर में उसकी अतात में अपनी जान खपा दें और माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला अगर हम में से हम हमारी बीवी बच्चे बहन भाई दोस्त यार अज़ीज़ अकरबा जो इतने मोहब्बत है जिनकी हमारे दिल में उनके लिए भी हम खुल खूब से दुआ करें कोशिश करें कि अल्लाह हमें भी और उनको भी अपने दीन पर चलने की तौफीक अता फ़रमाए अपने रास्ते पर उस रास्ते पर जो कुरान और सुन्नत का रास्ता है उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए और ये पैगाम ये भलाई और ख़ैर की बातें दूसरों तक पहुँचाने की भी तोफ़ी फरमाए, आमीन समीन वाखिर दावाना अनिलहमदिल्ला रबालमीन